अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको पता है जंगबाई आवाज़ निकाल के नहीं लेते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जमाई शैतान की तरफ से है, बस जब किसी को जमाई आए तो जहाँ तक हो सके उसे रोके, क्योंकि जब कोई जमाई लेता हुआ हाहा करता है तो शैतान उस पर हंसता है। तो सुन्नतें हैं जमाई लेने की। पहला, अपने मुंह को ढकना या जमाई को हाथ से ढकना। दूसरा, जमाई के दौरान मुंह से आवाज़ निकालने से परहेज करना। तीसरा, जमाई लेते वक्त ना बोले ना पढ़ें। प्रेयर आफ्टर इवनिंग, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें।